हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे न्यू वीडियो में। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हम डिटॉल में फेविक्विक मिला दे तो क्या होगा? ये एक्सपेरिमेंट मिस्टर इंडियन हैकर ने करके दिखा दिया है। चलिए देखते हैं कि क्या होता है अगर हम डिटॉल में फेविक्विक डाल दे तो। एक दो तीन। वो ये क्या हो गया? उठती और जम चुकी है। एक और डालते हैं। देखते हैं कि इसके अंदर से काफी ज्यादा भाप निकल रही है और हमारी फेविक्विक ने एक अलग ही तरह का रूप धारण कर लिया है। अब देख सकते। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो।